तो गाइस, तो हमने अमेज़ोन पे ये रीन्यूस्ड आइटम परचेज़ किया है एंटी स्पोर्ट का। देखते हैं, आप लास्ट तक बने रहो, देखते हैं इसमें से क्या निकलता है। इसको ओपन करना बहुत दिक्कत है यार, बहुत दिक्कत है। इसको इतना सील करके भेजा है, फाइनली ये निकल गया। बॉक्स के ऊपर बॉक्स, और ये कीबोर्ड है शायद। इसको ओपन करना होगा। क्या थोड़ा सा फर गया, कितना मतलब पैकेट करते हैं यार। यहाँ पे भी मतलब सील किया हुआ है। फाइनली ये कीबोर्ड निकल गया, देखते हैं। हाँ, स्क्रैचेस तो नहीं है एक भी, लेकिन माउस पे थोड़ा थोड़ा स्क्रैचेस है, बट कोई नहीं, चल जाएगा। और कार्ड भी दिए है हमको। अब पीसी से कनेक्ट करते हैं। ये देखिए, लाइट ग्लो हो गया, और इसका इफेक्ट भी चेंज कर सकते हैं।